क्या होगा? मिर्ची नहीं खानी, फेंक दिया? इसका अंदर का चीज दे दिया। अब तो पानी नहीं खाते ना? हरा मिर्च चाहिए। कैसे लगा आपको ये साग? सूखा साग है। मेरे को मालूम नहीं है कौन सा साग। ये तो तोड़ है। हाँ, खट्टा है ये। वो साग को है ना, साग जब तोड़ के ताज़ा तोड़ के उसको थोड़ा सा सुखा देगा धूप में। थोड़ा ऐसा होने के बाद में उसका जूस पूरा बना के फेंक देंगे। बाद में थोड़ा सूरज हो जाता है, खट्टा खट्टा है। खट्टा की तरह हो जाता है। साग है, ड्राई साग है। इसको बाद में सुखा के रखते हैं। अरे यार, मेरे तो नमक चाहिए। चम्मच दे। समझ रहे हो? हाँ। ये खाना कैसे लगा? ये दाल देखिए, पसंद आया कि नहीं आया बोलिए। पसंद आया कि नहीं आया? ये हमारा नहीं, दाल तो अच्छे है। ये आलू कैसे लगा? आलू आपको क्या होगा? मिर्ची नहीं खानी, फेंक दिया? इसका अंदर का चीज दे दिया। अब तो पानी नहीं खाते ना? हरा मिर्च चाहिए। कैसे लगा आपको ये साग? सूखा साग है। मेरे को मालूम नहीं है कौन सा साग। ये तो तोड़ है। हाँ, खट्टा है ये। वो साग को है ना, साग जब तोड़ के ताज़ा तोड़ के उसको थोड़ा सा सुखा देगा धूप में। थोड़ा सा होने के बाद में उसका जूस पूरा बना के फेंक देंगे। बाद में थोड़ा सूरज हो जाता है, खट्टा खट्टा है। खट्टा की तरह हो जाता है। साग है, ड्राई साग है। इसको बाद में सुखा के रखते हैं। मेरे को नमक चाहिए। नमक चाहिए, सही बात है। ये सब ये नहीं खाया खाया लग रहा है। ये नहीं खाया। नाम तो अभी नहीं आ रहा है। ये क्या है? ये वही बड़ा वाला पत्ता वाला खास खास और बता ना, बकाला मिलता है इतना बड़ा बड़ा तो अस्पताल। हाँ, उसी को तो हम लोग उसको काट के एक जगह में उससे वजन वाला चीज से ऊपर से रख के उसको छोड़ देते हैं। फिर उसको पत्ता सेम हुई है, लेकिन उसमें कच्चा खाएंगे तो बहुत मुश्किल है, पीला होता है। मिर्ची का तो हल्का सा लगता है, क्योंकि ऑर्गेनिक है ना वहाँ पे। साग वही है, देखने में एक ही लगता है। हम लोग इसको कच्चा नहीं खा सकते उसको। अच्छा, यूरोप में देखिए उसका नाम लिखेगा ना, पूरा आ जाएगा। एक्टिंग करके देखा है कभी सुडानी लोग को बोला है आधा सुडान सुडान आधा चीज़ें को बड़ा मस्कर है। देखिए खाना एक साथ में खाने में और कितना फर्क होता है। अकेला अकेला साला है, पड़े रहे गरम गरम नहीं निकला रे गाँव। हाँ पागे से
जी अंडा है तो अंडा खाइए। मिर्ची तो देखना कितना खा रहा हूँ, पहले ऐसा खा गया हूँ, अभी ये भी इसने पूरा कर दिया मिर्ची, बहुत चल रहा है। मैं मिर्ची तो अच्छा ये भी घर से लेके आया शुक्ला मिर्ची? शुक्ला मिर्ची इधर खरीदा 6 रियाल में। अच्छा आपको शौक है? शुक्ला मिर्ची का तड़का है ना, बहुत अच्छा जमता है ना दाल में। हाँ अच्छा तो जा हजरत इसमें ठीक नजर आ रहा था। प्लेट में खाने के लिए उनको मुश्किल इसमें सही है। उसकी बात ये है आलू बहुत खिला दिया। आप लोग आलू नहीं खा रहे हो? चाहिए, साग चाहिए, भात चाहिए। अंडा। अरे शर्माना नहीं भाई, अंडा में खाएगा। मैं 3 अंडा खाया। 2 नहीं मैं एक ले रहे हैं, लास्ट में एक लिया, बाद में आपने 2 लिया। अच्छा बाद में आप लिया था? बाद में प्लेट में खाने के लिए उनको मुश्किल इसमें सही है। उसकी बात ये है आलू बहुत खिला दिया। आप लोग आलू नहीं खा रहे हो? चाहिए, साग चाहिए, भात चाहिए। अंडा। अरे शर्माना नहीं भाई, अंडा में खाएगा। मैं 3 अंडा खाया। 2 नहीं मैं एक ले रहे हैं, लास्ट में एक लिया, बाद में आपने 2 लिया। अच्छा बाद में आप लिया था? बाद में अंडे कैसे लग रहा है? नमक नहीं है, सही है? मैंने नमक खूब दिया। मैं सोचा आपको फिर